गोलजू एक ऐसे देवता जो काली कुमाऊं यानी चंपावत से निकले और पूरे देश में न्याय के देवता के रूप में प्रसिद्ध हुए। धरती पर जन्मा एक ऐसा चमत्कारी व्यक्ति जिसकी काट की घोड़ी तक दौड़ने लगती है। कुमाऊं के लोग गोलजू को इष्ट देव के रूप में पूजते हैं। चंपावत हो, घोड़ाखाल हो या अल्मोड़ा में स्थित प्रसिद्ध चितई गोलू मंदिर, गोलजू के ये वो दरबार हैं जहां से कोई कभी खाली हाथ नहीं लौटता। पहाड़ों में जब भी कभी कोई पीड़ा में हुआ तो उसने गोलजू दरबार का रुख किया। इसलिए आपसे भी कहते हैं, जब भी आपके दुखों को कोई सुनने वाला ना हो तो एक काम करना, एक कोरे कागज पर अपने दुखों को लिखना और चले आना चितई धाम की ओर।